हेलो फ्रेंड्स, ये मैप का चाइना मोबाइल है जो कि इसमें सिर्फ पावर बटन काम करता है, बाकी बटन काम नहीं करता है। तो इसका सलूशन हम आज देखेंगे कि किस तरह से पावर बटन के अलावा दूसरे बटन भी काम करेगा। ठीक है, तो इसके पहले मैं मोबाइल ऑलरेडी खोल चुका हूँ मैं, क्योंकि लंबा हो जाने के कारण। ठीक है, तो चलते हैं हम इसको रिपेयर में लग जाते हैं। जैसे आपको दिखा रहे हैं, ये पावर बटन हो गया है। यहाँ का बटन, कोई बटन काम नहीं कर रहा है। ठीक है, चलिए इसका पहला प्रॉब्लम आ जाता है। ये चार्जिंग सॉकेट को खोल करके देखते हैं, इसमें भी फॉल्ट होने के कारण ये नहीं वर्क कर पा रहा है। ये हॉट मशीन है, हॉट मशीन के थ्रू से उठाना पड़ता है। ये अच्छा, सबसे अच्छा बेहतर रहता है। ये रहा आपको। जरा ठंडा होने देते हैं, देख लेते हैं यहाँ पर कोई पॉइंट सटा हुआ है क्या। चलो, तो नहीं लग रहा है। ठीक है, अब इसको ऑन करके देखते हैं दोबारा तो कीपैड वर्क के अलावा काम करता है कि नहीं। नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये आईसी का प्रॉब्लम है। ठीक, कर दिए। इसमें देखें कि चार्जर सॉकेट हटा के इसमें फॉल्ट नहीं है, इस कारण से ये ऑन नहीं हो रहा था। ऑन हो रहा था लेकिन पावर बटन काम कर रहा था और बाद बाकी कीपैड काम नहीं कर रहा था। इसको आप थोड़ा सा हीट मार के देखते हैं। इसमें हल्का सा पेस्ट डालें। देखिए, ये पेस्ट आईसी के चारों ओर बॉल को रिवॉल्व करने की मदद में आता है। ये अंदर घुस करके क्लियर बॉल को कर देता है। कोई अगर बॉल आपस में सटा हुआ है तो इसी कारण, सटने के कारण से ही कीबोर्ड काम नहीं कर भी सकता है। ठीक है, मैंने कर दिया। अब इनको देखते हैं, तो ठंडा होना चाहिए। इस बार देखेंगे कि कीपैड काम कर रहा है या नहीं।
देखिए काम कर रहा है, ठीक है। देखिए अर्जुन करके देख पा रहे होंगे शायद, कीपैड काम कर रहा है, ठीक है। दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए कीपैड काम कर रहा है, देखिए बढ़ रहा है, ठीक है। सब बटन काम करेगा, जितना भी बटन है सब बटन काम करेगा।